जिस रात को मन उदास हो ना, ये सोचकर सोना चाहिए कि सर पे अपनी छत है, पहनने को साफ कपड़े हैं जो कहीं से फटे नहीं हैं, किसी के उतरे हुए नहीं हैं, खाने को ताज़ा खाना मिलता है, किसी का बचा कुचा नहीं मिलता, और हाथ पैर सलामत है, अपनी मर्जी से चल फिर सकते हैं, उठ सकते हैं, बैठ सकते हैं। दुनिया में ऐसे बहुत लोग हैं जिनके पास इनमें से कुछ भी नहीं है। हमारे पास अगर ये सब कुछ है तो शुक्र